जनता के बीच से जो आवाज आ रही है कि बदलाव जरूरी है, ये 3 शब्द मैं आपको बता रहा हूँ। हर मोहल्ले में जहां हम गए हैं, ये शब्द हर जगह से निकल के आए कि इस बार बदलाव जरूरी है और इस बार हमारे पास अच्छा ऑप्शन है। इस बार हम बदल के रहेंगे। एक सलाह देता हूँ, आप उसके खिलाफ जाने की जरूरत मत करना साहब।